तुम तीनों में से कोई एक हल्क चोर है। ओए गेंडे, क्या तू चोर है? नहीं पुलिस, मैं हल्क नहीं, मैं एक इच्छाधारी सांप हूँ। अरे बाप रे, ये तो इच्छाधारी सांप है। ओए कलुए, क्या तू चोर है? नहीं पुलिस, मैं भी हल्क नहीं, मैं एक स्वर हूँ। अरे यार, ये जानवर भी कब से इंसान बनने लगे। ओए चपड़ गंजू, तू भी अपने असली रूप में आ जा। अरे पुलिस, मैं तो असली हल्क हूँ। नहीं, तू असली हल्क कभी नहीं हो सकता। तेरा रूप देखकर इन सभी के होश उड़ जाएंगे। लेकिन उसे देखने से पहले अगर आप भी अपने पापा से प्यार करते हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मैं तो एक बंदर हूँ। अरे बाप रे बाप, ये तो सारे जानवर ही